हेलो फ्रेंड नमस्कार गुड मॉर्निंग मु प्रभाकर आपण देखुचंती ओडिया शक्ति टीवी। आज जून 29 तारीख चलतु जानी नवा आज दिन टॉप न्यूज अपडेट देश विदेश आरंभ करी ओडिशार समस्त जिलार गुरुत्वपूर्ण खबर जानीपारे। ता सहित मोदी सरकार को आसिला पैकेज केउ मानकु केते टंका ऋण मिलिबो सेथिपई आपन को अनुरोध वीडियोटी शेष जाए निश्चय देखिए वीडियो को लाइक करेंगे जहाद्वारा आज दिन टॉप न्यूज अपडेट जानीपारे। परवर्ती खबर कृषक मानक पई बड़ घोषणा कले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। घोषणा मुताबक चाषी मानकु सार सब्सिडी बाबद अतिरिक्त 15,000 कोटी टंका व्यय करेंगे मोदी सरकार। रबी ऋतु 2020-21 सरकार 389.92 लाख मेट्रिक टन गहम किणिचंती। सेहीपरि 2021-22 432.48 लाख टन गहम किणिचंती केंद्र सरकार बोली सूचना देइचंती। परवर्ती खबर मोदी सरकार को अतिरिक्त 6 लाख डोज कोविशील्ड टीका मागिला ओडिशा। सेपटे एबे राज्य पाखरे मात्र 3.5 लाख कोविशील्ड टीका गच्छित रही जहाँकि मात्र 2 दिन में शेष हो बोली जना पड़ी। खबर पर्यटन क्षेत्र में काम करुथिबा कर्मचारी और व्यवसायी को मोदी सरकार ऋण प्रदान करिवे। ताहा सहित प्रति टूरिस्ट एजेंसी को 10 लाख टंका पर्यंत ऋण जोगाई दियाजिबो। सेहीपरि 5 लाख पर्यटकों पाई मागणा भिसा योजना लागू करिसेंती केंद्र सरकार बोली जना पड़ी। प्रति खबर दशम मार्क को नहीं तेजिला विवाद राज्यर विभिन्न स्थान में प्रतिवाद कले छात्र छात्री और अभिभावक। बोर्ड सभापति कहले मूल्यांकन रे होइनी कौनसी त्रुटि कारण स्कूल गुड़िकरू जो मार्क आसीथिला सही अनुसार मूल्यांकन करा जायछि। 4 वर्षर फलाफल को तर्जमा करी मार्क दिया जायछि। सेपटे जो छात्र छात्री असंतुष्ट अछंती सेमाने चाहिले पुणी थरे परीक्षा दे पारिबे बोली जना पड़ी। परवर्ती खबर कोरोना महामारी भितरे लोकंको पाई बड़ घोषणा कले मोदी सरकार। कारण देश में प्राय 25 लाख लोकों को ऋण टंका जोगाई दियाजिबो। छोट व्यवसायी 1.25 लाख टंका पर्यंत लोन नहीं पारिबे बोली मोदी सरकार पक्षर घोषणा कर जना पड़ी। परवर्ती खबर बालेश्वर जिला चांदीपुर रे सफल है अग्नि 1 क्षेपणास्त्र परीक्षण। एने डीआरडीओ और टीम इंडिया को शुभेच्छा जणाइजंती माननीय मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक बोली जना पड़ी। प्रति खबर पुणी विवाद घेर रे ट्विटर इंडिया। ट्विटर रे भारत मानचित्र रो लद्दाख और जम्मू काश्मीर को अलग दर्शा जाइछि जहाको नहीं पुणी थरे विवाद देखा देइछि। सोशल मीडिया रे एहाको नहीं लोक माने तीव्र प्रतिक्रिया रखिबा सहित ट्विटर विरोध में कड़ा कार्यानुष्ठान नेबाकू दाबी करा जाइथिबार जना पड़ी। प्रति खबर केंद्र स्वास्थ्य मंत्री बड़ अपडेट। देश में 40,000 रु अधिक ब्लैक फंगस मामला चिन्हट होइछि। सेपटे 3,000 रु अधिक लोक ब्लैक फंगस कारण मृत्युवरण करथिबार जना पड़ी। परवर्ती खबर ओडिशा रे युक्त 2 प्रथम वर्ष रे सीट समस्या हबनी। बड़ बड़ कॉलेज रे छात्र छात्री इच्छा अच्छी पढ़ा आवश्यक स्थले सीट संख्या वृद्धि कराजिबो बोली गणशिक्षा मंत्री सूचना देइचंती। प्रति खबर अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण कोरोना क्षतिग्रस्तों पाई 1.1 लाख कोटीर ऋण ग्यारंटी योजना घोषणा करिसंती। एहा मध्यरु 50,000 कोटी टंका स्वास्थ्य क्षेत्र पाई जहा पछुआ अंचलर चिकित्सा वृद्धि करिबारे सहायक हबो। सेहीपरि अन्य क्षेत्र पाई 60,000 कोटी टंकार ऋण पैकेज घोषणा करिसंती अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर ओडिशा आसिला रुषिया टीका। भुवनेश्वर घरोई हॉस्पिटल उपलब्ध होउची स्पुटनिक भी टीका 1145 टंकार मिलिबो। स्पुटनिक भी रो गोटिए डोज एही टीका 91% रु अधिक प्रभावशाली बोली कहा जाइछि। सेपटे प्रथम डोज टीका नेबार 21 दिन पर द्वितीय डोज टीका नेबाकू पड़िबो बोली जना पड़ी। प्रति खबर 70 वर्ष पर चाइना विरोध में रणनीति बदलाइला भारत। सूचना अनुसार केंद्रर मोदी सरकार चाइना विरोध में कठोर होइचंती। चाइना सहित जोठी सीमा रही सेठारे ही समस्त सैनिकों को नियुक्ति करा जाइछि। सीमा रे लड़ाकू विमान अन्यान्य युद्धास्त्र नियोजित करिछि भारत। ताहा सहित चाइना सीमार 2 लाख रु अधिक भारतीय सेना को नियुक्ति करा जाइथिबार जना पड़ी। परवर्ती खबर मोदी सरकार बड़ पदक्षेप। नवेम्बर पर्यंत देशर 80 कोटी लोकों को मिलिबो मागणा चाउल। एने मोदी सरकार 93.8
69 कोटी टंका खर्च करिवे बोली जणा पड़ी। प्रति खबर टीकाकरण क्षेत्र में भारतर रेकर्ड अमेरिका को पछरे पकाइला कारण एबे सुधा देश में 32 कोटी 36 लाख लोकों को टीकाकरण करा जायछि। सेहीपरि अमेरिका रे 32 कोटी 33 लाख लोकों को टीका दिया जाइथिबार जणा पड़ी। परवर्ती खबर ओडिशा राजधानी भुवनेश्वर आज 24 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 48,120 टंका थिबा बेले 22 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 44,120 टंका थिबार सूचना मिली। परवर्ती खबर प्रति दलित परिवार को दियाजिब 10 लाख टंकार सहायता राशि। एही योजना रे प्रथम पर्याय 11,900 लोकों को चिन्हट करा जायछि। एने तेलंगाना सरकार बड़ घोषणा करिथिबार जणा पड़ी। परवर्ती खबर जुलाई 1 परे खोलिबो ना पुणी बंद हब सारा ओडिशा सबु जिलार स्थिति को नहीं चली विचार विमर्श। 21 जिला ग्रीन जोन थिबा बेले 4टी जिला रेड जोन रही। सेपटे कटकणा कोहल करी मास्क पिंधिबा नियम को अधिक कड़ाकड़ी करने को राज्य सरकार को परामर्श देइचंती विशेषज्ञ। कहबाकू गले जुलाई 1 रे ओडिशा रे मध्य खोली पारे लॉकडाउन बोली जणा पड़ी। परवर्ती खबर खोलिब सेलून चलिब बस। सूचना अनुसार कोरोना संक्रमण ह्रास पाउथिबारु दीर्घ दिन धरी बंद थिबा बस चलाचल चालू करिब। ताहा सहित सेलून मध्य खोला रहिबा बोली पश्चिमबंग सरकार घोषणा करिसंती। जदि आमे ओडिशा कथा देखिबा ताहाले ओडिशा रे 1 तारिख रु किछि जिल्ला रे मध्य बस चलाचल स्वाभाविक होई परिबो बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर ओडिशा रे आज 35 पैसा बढ़िला पेट्रोल डीजेल दाम। सेपटे राजधानी भुवनेश्वर रे पेट्रोल लिटर पिछा 99 टंका 24 पैसा थिबा बेले डीजेल प्रति लिटर पिछा 96 टंका 88 पैसा थिबार सूचना मिली। परवर्ती खबर ओडिशा ठु आरंभ करी देशर विभिन्न राज्य रे स्कूल खोलिबा पई पिला मानको वैक्सीन देबा निहाती जरूरी कारण सेप्टेम्बर सुधा शेष होई पारे ट्रायल। एने एम्स मुख्य रणदीप गुलेरिया सूचना देइचंती। कहबाकू गले पिला मानकू टीकाकरण सरिबा परे राज्य ठु आरंभ करी देश में स्कूल खोली पारे बोली जणा पड़ी। परवर्ती खबर आज सोशल मीडिया रे होथिबा अपव्यवहार बाबद रे स्टैंडिंग कमिटी आगरे जवाब रखिबे फेसबुक और गूगल बोली जणा पड़ी। परवर्ती खबर नवीन पट्टनायक कथा मानिलेनी स्वास्थ्य मंत्री कारण पुणी थरे निज झील को प्रतिनिधि भाव नियुक्ति करिसेंती स्वास्थ्य मंत्री नव दास। नुआ नियुक्ति पर नवंक झील दीपाली दास एबे जिलार विभिन्न समीक्षा बैठक रे मंत्री प्रतिनिधि भाव जोग दौचंती। सेपटे 2014 मसीह मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक निर्देश देइथिले कौनसी मंत्री विधायक किंबा सांसद निजर रक्त संपर्क मानकू प्रतिनिधि करिपारिबे नाही किंतु स्वास्थ्य मंत्री एहाकू मानि नथिबार जणा पड़ी। परवर्ती खबर बीसीसीआई रो बड़ निष्पत्ति भारत रे हबनी T20 विश्वकप यूएई रे आयोजन हब बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर वंशधारा जल विवाद सुप्रीम कोर्ट को राय परे प्रभावित अंचल अनुध्यान कले आंध्र प्रदेश टीम। हेले ओडिशा अधिकारी देखा नथिबारु बढ़ुची असंतोष बोली जणा पड़ी। परवर्ती खबर संभाव्य तृतीय लहर मुकाबिला पाई स्वास्थ्य भित्तिभूमि को सजाड़े ओडिशा सरकार। स्वास्थ्य मंत्री कहले 10 जिले में खोलिब 600 सीट विशिष्ट नर्सिंग कॉलेज बोली जणा पड़ी। परवर्ती खबर पुणी विवाद रे सांसद अनुभव महांती। सूचना अनुसार लोकसभा सांसद अनुभव महांती पक्षरु केन्द्रापड़ा को संख्यालघु संप्रदाय जिलार मान्यता प्रदान निमंते केंद्र सरकार निकट में दाबी उपस्थापन करा जायछि। ए संक्रांत रे केन्द्रापड़ा रे प्रतिवादर स्वर तीव्र होइथिबार जणा पड़ी। परवर्ती खबर कोरोना संक्रमण को दृष्टि रखी जुलाई 1 रु आरंभ होबाको थिबा चारिधाम यात्रा उपरे रोक लगाइचंती उत्तराखंड हाईकोर्ट। जुलाई 7 पर्यंत एही यात्रा उपरे रोक लागिथिबार जणा पड़ी। परवर्ती खबर कोविशील्ड टीका नैथिबा भारतीयों को यूरोप मना खूब शीघ्र समस्यार समाधान हब बोली कहले आदर पुनवाला बोली जणा पड़ी। परवर्ती खबर ओडिशा आज विभिन्न जिले में पाग सुखिला रहिबो। सेपटे गंजाम गजपति खोर्धा बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक मयूरभंज पुरी नयागढ़ जिले में सामान्य धरणर वर्षा होइपारे बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सूचना मिली। परवर्ती खबर ओडिशा आज पुणी 3385 जन कोरोना आक्रांत आरोग्य लाभ करी घर को फेरी। कटक जिलूर सर्वाधिक
408 जन डिस्चार्ज होइथिबार जणा पड़ी। परवर्ती खबर पहुंची पारिलानी आंबुलांस पुणी खटियारे बुहा हेले गर्भवती। कंधमालरू आसिला सरकारी व्यवस्थार विकल चित्र। सूचना अनुसार राज्यर उपांत और दुर्गम इलाकारे गर्भवती महिला निकटरे आंबुलांस सेवा सहजरे पहुंची पारुनी, कारण ग्राम को भल रास्ता नथिबारु गर्भवती माने डाक्तरखाना पहुंचबारे बहु समस्यार सम्मुखीन होइचंती। सेबडे उभय राज्य एवं केंद्र सरकार रास्ता निर्माण पाई कोटी कोटी टंका खर्च करुथिले मध्य राज्यर विभिन्न ग्रामांचल रे रास्तार अवस्था शोचनीय होई पडुथिबार जणा पड़ी। परवर्ती खबर सारा विश्व रे कोइनी आपर चाहिदा बढ़ुची, सेथिपाई 50 देश को एहार सिस्टम देव भारत आदेश देले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बोली जना पड़ी। परवर्ती खबर काली ठारू खोली भुवनेश्वर ओपीडी सेवा। प्रति बहिर्विभाग में दैनिक 40 रु 50 लेखाएं रोगी को चिकित्सा करा जिवो बोली एम्स पक्षरु सूचना दिया जाइछि। परवर्ती खबर गंजाम रे प्रथम थर पई आरंभ हैला मो निवेदन कार्यक्रम। गंजाम जिला प्रशासन एही कार्यक्रम को हाथ को नहीं भर्चुआल रे ग्रामवासी समस्यार समाधान पाई एही कार्यक्रम आरंभ कराई। ग्राम पंचायत अधिकारी माने लोकों पाखक जाई कंप्यूटर जरिया रे जिला प्रशासन सेमानकर अभियोग संपर्क में कथा हेबे बोली सूचना मिली। खबर आम आदमी पार्टी 2022 निर्वाचन जीतिले पंजाब रे मागणा विद्युत जोगाई दिया जिवो बोली दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल घोषणा करिसेंती। किंतु मने रखंतु राजनीतिक पार्टी निजर दलर सफल पाई राजनीति रे सक्सेस हेबा पाई लोक मानको विभिन्न लोभनीय ऑफर देउथिबार जणा पड़ी। खबर बदलिले मालकानगिरी जिलापाल खଣି लीज आवंटन मामला रे विवाद को नहीं हटा जाइथिबा चर्चा होउची। बेआईनी भावे आवंटित होइथिबा लीज हेब कि बातिल बोली प्रश्न उठी। संपूर्ण देखिथिबारु आपनको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करी शेयर करिवे समस्ते। आज दिन रो टॉप न्यूज अपडेट जानि पारि।